हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। रोज़ की तरह आज मैं लेके आई हूँ कुछ घरेलू उपचार। तो आज मैं बताऊँगी आपको कि सर्दी खांसी से कैसे बचें। रोज़ सुबह खाली पेट आंवला खाएं, जिससे आपकी सर्दी खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगी और आप डॉक्टर के यहाँ जाने से भी बचेंगे और पैसे खर्च करने से भी। तो ऐसे ही घरेलू उपचार को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। धन्यवाद।